सो ड्राई कफ और वेट कफ के लिए कौन से अलग अलग सिरप देना चाहिए, चलो सिर्फ तुम्हें 30 सेकंड में समझाता हूँ। सो ड्राई कफ में स्प्यूटम फॉर्मेशन नहीं होता, तो इसमें कफ सप्रेसेंट दिया जाता है, जैसे एंटीटसिव, जिसका एग्जांपल है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन प्लस क्लोरफेनामिन मेलेट, जो कि एक अच्छा एंटीहिस्टामिन है। और अगर साथ में नेसल ब्लॉकेज है तो फिनाइलएफ्रेन भी ऐड कर सकते हैं। फिर है वेट कफ। वेट कफ में स्प्यूटम एंड म्यूकस फॉर्मेशन होता है, इसके लिए म्यूकोलाइटिक एजेंट एंड एक्सपेक्टोरेंट देना पड़ते हैं, जो कि म्यूकस को ब्रेक करके इसे थिन बना देता है, जिससे कफ इजीली बाहर हो जाता है। और इसके एग्जांपल है एम्ब्रोक्सोल एंड ब्रोमेक्सिन। कमेंट कर दो कफ, और तुम्हें भी ये इजी सा ट्रिक में डीएम कर दूंगा। डेली ऐसे ही और मेडिकल एक्स के लिए मुझे फॉलो कर लो। तब तक के लिए थैंक यू।